सर मैं जहीरुद्दीन जनरल कंपनी से बोल रहा हूँ। हमारी कंपनी का रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर 9821055088 है। देख सकते हैं हमारा ये जेनसेट आनंदी इंडस्ट्री में जा रहा है, विसापुर दापोली तालुका में जा रहा है। सर हमारे पास आए थे सर अपनी पर्सनल व्हीकल लेके, हमने उसको सेफली लोड कर दिया, हमारे से डिस्पैच हो चुका है ये। सर से सुनते हैं सर आमची सर्व्हिसिंग वगैरे कशी होती एकदम एक नंबर. आणि प्राइसिंग वगैरे कशी होती आमची? प्राइसिंग वगैरे एकदम मस्त भेटला. लोडिंग वगैरे पण एकदम व्यवस्थित केलेली आहे. काही त्रास नाही. कुणाला पण लागलं तिथे या, यांची कॉन्टॅक्ट करा आणि एकदम चांगला विषय एकदम हार्ड आहे. ठीक है, आपको भी कोई जेनसेट का रिक्वायरमेंट होगा 1 kV से 1000 kV का, तो जहीरुद्दीन जनरल कंपनी में कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी कंपनी का रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर 9821055088 है। थैंक यू सो मच।